Exam aspirants skip at your risk because हम SSC CGL 2024 Tier 2 में पूछी गई एक vocabulary जानेंगे। एग्जामिनर जब आपसे ट्रैंक्विलिटी पूछता है तो वो ये देखना चाहता है कि क्या आपने कभी सुकून या शांति का अनुभव किया है। क्या नदी के किनारे बैठकर लहरों की आवाज सुनकर आपका मन शांत हुआ है? If yes, then you can guess what tranquility means. ट्रैंक्विलिटी का मतलब होता है शांति, सुकून और स्थिरता। जब आपके मन में कोई उथल-पुथल नहीं होती, कोई चिंता नहीं होती और आप एकदम शांत महसूस करते हैं, तब आप जो फील कर रहे होते हो उसी को ट्रैंक्विलिटी कहते हैं। According to Cambridge, tranquility means a state of peace and quiet. And such a state is very necessary for you guys to bring the best out of your efforts. ट्रैंक्विलिटी एक नाउन होता है और इसका एडजेक्टिव ट्रैंक्विल होता है, मतलब जिसमें शांत होने और काम रहने का गुण हो। For example, the garden offered a sense of tranquility after a long day at work. ऐसी और इंपॉर्टेंट vocab सीखने के लिए फॉलो अंकल वर्बल।